ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। रोज़ाना 8 घंटे दवाई नूं अग ते रखिया जाता है घड़े विच पा के। 7 दिन की मेहनत आ पूरी। जिहड़ी दवाई तैयार होंदी है उहदे नाल पुरानी तो पुरानी खांसी, साह, दमा, गला खराब रहिंदा है, जुखाम बहुत बिगड़िया रहिंदा है, छाती का कोई भी रोग आ बिल्कुल जड़ तो ठीक हो जाता है। पुरानी तो पुरानी जिन्नी मर्जी खांसी होवे, क्योंकि ये सुस्ती चढ़ती है, कमजोरी महसूस होंदी आ। जे किसी वीर भैन नूं तकलीफ आ संपर्क जरूर करे। बहुत वधिया दवाई आ। धन्नवाद जी।